हेलो डियर स्टूडेंट्स, लेट अस कंटिन्यू विथ आवर टॉपिक मीटिंग पीपल, एक्सचेंजिंग ग्रीटिंग्स एंड सैल्यूटेशंस एंड टेकिंग लीव. सो आई एम दुर्गेश क्षीरसागर, वेलकम यू ऑल इन द सेकेंड लेक्चर इन द सीरीज ऑफ दिस कम्युनिकेशन स्किल्स. इन अ वेरी फर्स्ट लेक्चर वी टॉक्ड अबाउट meeting people, exchanging greetings and salutation, and taking leave. We came to know in this in that particular lecture about the language we use in communication. As far as Maharashtra state is concerned, we use Marathi language for our communication. But whenever we go out of Maharashtra in our country, we use Hindi for communication because that is our national language. As we go out of India, we have to use English because that is international language of communication. And as far as India is concerned, the official language of India, that is English. If we go to the court, English is used. If you go to any office, you see the notices, the circulars are in English. So we cannot deny, we cannot decline the importance of English in today's era. Now whenever you will complete this degree, whenever you will be able to get the job, and you will go to the market and ask for the job, first of all you have to face the interview and group discussion in that particular company. And if your communication skill is very good, if you have that polite manner, if you have that convincing power, if you have that subject knowledge, if you have the skill of expression, then it is possible that company will offer you a very good job with good salary. So this communication, this type of communication have to be improved. And as far as this communication skill is concerned, we have to practice it. And in this unit number 4, we have to learn some of the examples where dialogues are given. In it, we have to learn how to meet with people, how to exchange our greetings and salutations, and how to deal with the situation whenever there is saying leaving. Okay, this was also dealt in the last lecture. Let us observe which type of questions are asked in your university examination. Let us see. You can see on the screen, this is the one situation is given. Let us read it. Read the formal dialogue below. You can use the word in bold when you need to greet someone in English or end the conversation. Now this is the dialogue. Friends, there are two persons in this dialogue. The first one is Geeta, that is Geeta Naidu. Second person is Madhu, that is Madhu Kumar. So this Naidu and Kumar are the surnames of two different people. So what happens? Geeta Naidu and Madhu Kumar both meet at the post office. They actually stay in the same locality but do not know each other very well. Ek colony mein ye dono rehte hain, Geeta Naidu bhi aur Madhu Kumar bhi. Ek dusre ko achhi tarah se jante nahi hai.
हालांकि उन्होंने एक दूसरे का चेहरा देखा है, कभी कभार एक दूसरे से मिलती जुलती रहती है, बट दे आर नॉट वेरी वेल एक्वांटेड विथ ईच अदर. नाउ दे मीट एट पोस्ट ऑफिस, और ये दोनों पोस्ट ऑफिस में मिलते हैं, एंड द टाइम इज 3 o'clock इन द आफ्टरनून. ये सिचुएशन ली गई है, एंड वी हैव टू फॉर्म दिस, वी हैव टू एनालाइज दिस, वी हैव टू ऑब्जर्व दिस पर्टिकुलर डायलॉग. ये जो तीन लाइन्स है डायलॉग वाली, दिस इज, यू कैन सी माई माउस कर्सर, गीता नायडू से लेकर आफ्टरनून तक, दिस थ्री लाइन्स आर नथिंग बट दिस सिचुएशन. नाउ वॉट वी हैव टू डू हियर, वी हैव टू ऑब्जर्व हाउ दिस टू विमेन कन्वर्स विथ ईच अदर, हाउ दिस टू विमेन मेक डायलॉग विथ ईच अदर. लेट अस फोकस्ड ऑन देयर डायलॉग, देयर कन्वर्सेशन. सी मधु, गुड आफ्टरनून मिसेस नायडू. नाउ सी व्हाई सी सेज गुड आफ्टरनून, बिकॉज इट्स 3 o'clock, इट्स 3 o'clock ऑफ द डे, दैट इज व्हाई शी सेज गुड आफ्टरनून. दिस इज व्हाट वी कॉल टाइम सेज ग्रीटिंग. इफ सपोज दिस टाइम इज बिफोर 12 o'clock, definitely she would have used good morning. As it is the time after 12, that is why she is using good afternoon. That is the very common sense we have to use in our conversation. And why she says, she starts her conversation with good afternoon, because that is the beginning of conversation. So whenever we have to start our conversation, whenever we have to begin our conversation, जब हमें conversation की शुरुआत करनी है, जब हमें किसी से डायलॉग करना है और शुरुआत करनी है, स्टार्ट करना है, तो इन इंग्लिश वी हैव टू यूज गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, एज वी यूज इन मराठी नमस्कार, नमस्ते, लाइक दैट. सो दिस इज व्हाट वी कॉल द स्टार्टिंग ऑफ कम्युनिकेशन. सो दिस कम्युनिकेशन इज एक्चुअली फॉर्मल कम्युनिकेशन. ये ऑफिशियल कम्युनिकेशन है, फॉर्मल कम्युनिकेशन है. फॉर्मल कम्युनिकेशन एक तो ऑफिसेस में होता है, या फिर उन लोगों से कि जो ज़्यादा परिचित नहीं है, जो फ्रेंड नहीं है, जो रिलेटिव्स नहीं है, जिनसे हम कम बातें करते हैं. ओके, इट इज नॉट कैजुअल कम्युनिकेशन. सो गुड आफ्टरनून मिसेस नायडू, दैट इज द डायलॉग अटर्ड बाय मधु. एंड गीता रिप्लाइड, गुड आफ्टरनून मिस्टर कुमार. ओके, मधु इज मेल हियर, आई थॉट मधु इज फीमेल, नो प्रॉब्लम. सो नो प्रॉब्लम. सो गुड आफ्टरनून मिस्टर कुमार, हाउ आर यू. सो आफ्टर द गिविंग आंसर ऑफ दैट पर्टिकुलर, व्हाट यू कॉल, नॉट द आंसर, गिविंग रिस्पॉन्स टू पर्टिकुलर डायलॉग. सो इफ समवन सेज यू जस्ट गुड मॉर्निंग, सो यू ऑल्सो से गुड मॉर्निंग, अगेन यू आस्क हाउ आर यू, व्हाट्स गोइंग ऑन, लाइक दैट. Now see, the answer is I am very well, thank you. मतलब एक आदमी ने आपको पूछा कि आप कैसे हो, आपने कहा मैं बहुत अच्छा हूँ, धन्यवाद पूछने के लिए. इतने पर ही कम्युनिकेशन नहीं रुकता है. कम्युनिकेशन, जब किसी ने आपको पूछा कि आप कैसे हो, आपने कहा मैं ठीक हूँ, धन्यवाद पूछने के लिए, उसके बाद भी आपका फर्ज बनता है कि आप उस व्यक्ति को पूछे कि आप भी कैसे हो. ओके, सो दैट इज वाई मधु एक्सटेंड हिज कम्युनिकेशन सेइंग, आस्किंग हाउ आर यू मिसेस नायडू. ओके, गीता सेज आई एम फाइन थैंक्स. नाउ व्हाई दिस थैंक्स इज देयर, बिकॉज ऑफ आस्किंग. उन्होंने पूछा कि मैं कैसा हूँ, मेरी हालचाल, सॉरी मेरे व्हाट यू कॉल कि मेरी सिचुएशन पूछा, मैं कैसा हूँ, क्या चल रहा है, उस बारे में पूछा, दैट इज व्हाई थैंक यू. नाउ अगेन सी एक्सटेंड द कम्युनिकेशन बाय सेइंग आई केम टू बाय सम स्टैम्प्स एंड इनलाइन लेटर्स. मैं कुछ लेटर्स और स्टैम्प्स लेने के लिए यहाँ पर आई थी. मधु सेज
आई मस्ट सेंड दिस कार्ड टू माई फ्रेंड, ये कार्ड है मेरे फ्रेंड को भेजना है, इट्स अ बर्थडे नेक्स्ट वीक, उसका बर्थडे है अगले वीक, और दैट इज़ वाई आई केम हियर, हैव अ नाइस डे मिसेस नायडू। और ये जो है वो ये वार्तालाप हो चुका है, इसका साइन है, दिस इज द साइन ऑफ क्लोजिंग द डायलॉग। वेन एवर वी हैव टू एंड द कन्वर्सेशन, वेन एवर वी हैव टू क्लोज दैट पर्टिकुलर डायलॉग, वी यूज सच टाइप ऑफ वर्ड्स लाइक हैव अ नाइस डे, गुड बाय, बाय। दिस इज द सिम्टम दैट वन इज एंडिंग, वन इज क्लोजिंग हिज और हर डायलॉग। सो हैव अ नाइस डे मिसेस नायडू, गीता सेज थैंक्स, यू टू। अगर किसी ने आपको हैव अ नाइस डे कहा तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी उसे भी कहिए कि आपका भी दिन अच्छा जाए। ओके, सो दिस इज द रिप्लाई फॉर दैट हैव अ नाइस डे, यू टू इज द रिप्लाई ऑफ हैव अ नाइस डे। ओके, मतलब इसका मतलब है आपका भी अच्छा दिन जाए, यू टू आपका भी। एंड एट द एंड यू कैन सी बाय, देन एक्सक्लेमेशन मार्क इज देयर, बाय, एंड मधु सेज गुड बाय। नाउ दिस इज द एंडिंग द कन्वर्सेशन, सो इट इज़ वेरी लिटिल कन्वर्सेशन, इट इज़ वेरी स्मॉल कन्वर्सेशन इन बिटवीन टू नेबर्स, वन इज गीता नायडू एंड सेकेंड इज मधु कुमार, दे मीट एट पोस्ट ऑफिस। नाउ इट वॉज द फॉर्मल कम्युनिकेशन, इट वॉज द फॉर्मल डायलॉग इन बिटवीन देम। लेट अस मूव फर्दर एंड टॉक अबाउट इनफॉर्मल डायलॉग, लेट अस सी द नेक्स्ट एग्जाम्पल। नाउ दिस इज द इनफॉर्मल कम्युनिकेशन इन बिटवीन टू गुड फ्रेंड्स, फर्स्ट वन इज लक्ष्मण एंड द सेकेंड वन इज श्रीनिवास। दिस टू फ्रेंड्स मीट एट मीट आउटसाइड ऑफ द रेस्टोरेंट आफ्टर अ मंथ। सो लक्ष्मण एंड श्रीनिवास, दिस टू फ्रेंड्स आर देयर, दे मीट ईच अदर आफ्टर अ मंथ, मतलब दो दोस्त हैं एक दूसरे से मिल रहे एक महीने के बाद, वो भी रेस्टोरेंट के बाहर। नाउ व्हाई दिस सिचुएशन इज गिवन, एक महीने के बाद मिल रहे हैं, मतलब उस तरीके के वर्ड्स हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा। We have to use such word in our communication. It is very important. That is why the situation is given in every communication. So in your examination also, such type of situations are given, and you have to frame the dialogue. So, as far as this pandemic is going on nowadays, we are actually giving the exam in MCQ type. So such type of dialogues will not be there, but there will be what is the reply for hello, what is the reply for good morning, and this is the situation, which type of words you will use, such type of questions can be asked, several questions will be asked. So let us focus on this dialogue. As I told you earlier, there are two friends, first one is Lakshman, second one is Srinivas, both are good friends, they meet outside of the restaurant after a month. So let us focus on their dialogue and see how the words, how the sentences, how the dialogues have to be framed whenever there is informal communication. So in informal situation, the dialogue delivery, the conversation manner, the tone is little bit different, and as far as formal communication is concerned, the tone is little bit different as compared to informal. In informal, there is no rule and regulation. There is no saying Mr. and Mrs. There is no saying what we call good morning and like that. Just we say hello and hi and tata and bye bye. Okay, nothing else. So Srinivas, hello Lakshman. Lakshman says hi Sinu. Now this is the short form for Srinivas. Now Srinivas has the nickname maybe, that is Sinu. I haven't seen you for a long time. Where were you? Now this, I haven't seen you for a long time, where were you, this is bold letter, why? Because it is given in the particular in the instruction, they are meeting outside a restaurant after a month, okay, after a month, that is very important.
आई वॉज बिजी इन दिस इज द क्वेश्चन एक्चुअली वेयर वर यू, मतलब तुम कहाँ थे, हम बहुत बहुत देर के बाद हम मिल रहे हैं, बहुत टाइम के बाद, बहुत समय के बाद हम मिल रहे हैं, तू कहाँ था इतने देर, ओके दैट इज द क्वेश्चन. श्रीनिवास सेज आई वॉज बिजी इन स्कूल प्रैक्टिसिंग फॉर स्पोर्ट्स डे, आई वॉज इन रेसेस. मतलब मैं स्कूल के प्रैक्टिस में बिजी था. क्यों? क्योंकि स्पोर्ट्स डे अभी आने वाला है, तो आई वॉज वेरी बिजी. ओके, रेस चल रही है तो रेस में मैं पार्टिसिपेट लेने वाला हूँ एंड ऑल ऑल दैट. सॉरी, रेस हो गई है, आई वॉज बिजी इन स्कूल डेज. ओके, नेक्स्ट द लक्ष्मण सेज हाउ वंडरफुल यू मस्ट हैव वन प्राइजेस. अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब तुमने प्राइजेस बहुत सारे जीते होंगे. नो, नॉट मैनी, ओनली थ्री. नहीं, सिर्फ तीन प्राइजेस मैंने जीती. एक्चुअली यू मस्ट हैव वन वेनी मैनी प्राइजेस इज नथिंग बट द क्वेश्चन. ओके, इट इज जस्ट असर्टिव सेंटेंस इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन. वन हैज टू आस्क द क्वेश्चन, बट इट इज जस्ट अ सेंटेंस, नो क्वेश्चन मार्क इज देयर. सो इंस्टेड ऑफ हाउ मेनी प्राइजेस यू हैव वन, वन इज आस्किंग यू मस्ट हैव वन मेनी प्राइजेस. ओके, मतलब इफ आई कम टू हिंदी कि तुमने बहुत सारे प्राइजेस जीते होंगे, ऐसा कहे बगैर. ओके, ऐसा तुमने कितने प्राइजेस जीते, ऐसा कहे बगैर तुमने तो बहुत सारे प्राइजेस जीते होंगे, ये ऐसा कहना. अगेन दैट पर्सन नीड्स आंसर, एंड द आंसर इज नॉट मेनी, ओनली थ्री. लक्ष्मण सेज दैट्स ग्रेट सीनु, कॉन्ग्रेचुलेशंस. एक्चुअली व्हेनेवर वन समथिंग, व्हेनेवर गेट समथिंग, व्हेनेवर वन गेट्स रिवार्ड, आर रिस्पॉन्सिबिलिटी इन कम्युनिकेशन इज टू से कॉन्ग्रेचुलेशंस. ओके, दैट इज द कॉन्ग्रेचुलेशंस. श्रीनिवास सेज थैंक्स, एंड वॉट यू हैव बीन डूइंग, मतलब तुमने तो मेरे बारे में पूछा कि मैं क्या कर रहा था एंड ऑल दैट. तुम्हारे बारे में क्या, तुम क्या कर रहे थे? कम लेट्स हैव सम कॉफी, वी हैवंट मेट इन लॉन्ग टाइम. चलो कॉफी लेते. नाउ दिस इज द सिचुएशन. वाई? बिकॉज देर इज रेस्टोरेंट इज गिवन, दे आर आउटसाइड ऑफ द रेस्टोरेंट एंड दैट इज वाई दिस कॉफी शॉफी इज देयर. ओके, विश आई कुड हैव स्टेड बट आई एम रियली लेट फॉर कॉलेज. मुझे भी लग रहा है कि मैं यहाँ पर रुकूँ. I wish I could have stayed here, but I'm really late for college. Let's meet on Sunday. मुझे college जाना है, college के लिए मुझे देर हो रही है, हम Sunday मिलेंगे. Now, actually, whenever a person says, I'm really late for XYZ, I have to go there as early as possible. This is the symptom of ending the conversation. This is the very, hint one person gives you that he has to go, he is in a very hurry, and then you have to do that, go to your college and bye, we will meet on Sunday. And Lakshman says see you. So friends, in this lecture we observed two particular situations, two dialogues. This first one was formal dialogue in between Geeta Naidu and Madhu Kumar. They meet at post office and you observe their conversation, their dialogue, and it was very formal way. As far as second dialogue is concerned, you observed also the dialogues, the conversation between Srinivas and Lakshman, and you have also got the difference in between both the dialogues. So, what is the difference in between these two? Now, you tell me in the comment box, you tell me in our WhatsApp group that what are the difference in between these two? Aapne kya kya differences mehsoos kiye? Kya kya differences observe kiye in dono डायलॉग्स में? पहली जो डायलॉग है, डायलॉग नंबर वन, दैट इज फॉर्मल डायलॉग, फॉर्मल कम्युनिकेशन. और सेकंड जो डायलॉग है, दैट इज इनफॉर्मल सिचुएशन, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन. नाउ अगेन रीड योर बुक, रीड द पेज नंबर 102 एंड 103
for this particular topic and tell me what is the difference you observed, you understood in this two particular dialogues. And if you have any questions regarding this, do not hesitate to ask me. Thank you for this.